300 400 500 600 800 900 रुपये 900 रुपये देखे माला 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये करो जी साड़ू ನೋಡಪ್ಪ ಆರದ ನೋಡ್ರಿಪ್ಪ ಆರದ ಏನೈತಿ ಎಲ್ಲ ಏ ಅದು ಸೈಡಿಗೆ ತಗೋಬೇಕು ಸೈಡಿಗೆ ತಗೋಬೇಕು ಕಡಿಮೆ ಪಟ್ಟನೆ ಬೋಲೋ ಹಾ ಬೋಲೋ ಸೇಮ್ ಹಂಗೆ ಸೇಮ್ ಏ ಬಿಡು ಮಲ್ಲಿಕ ತಪ್ಪು बोलो जी बोलो 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 रुपये 1700 रुपये 1700 रुपये जाने 1700 रुपये 1700 रुपये 1700 रुपये करो जी बोलो 100 200 300 300 300 400 500 500 600 700 700 रुपये 700 रुपये करो असलम बोलो सिंगर 100 रुपये 100 रुपये ये बॉक्स हाथ छोड़े तो क्या 100 रुपये 100 रुपये खाली 150 रुपये करो जी हाँ ये बोला 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये करो मतलब 10 किलो 10 किलो ए बस मैं तो ज्यादा दो ए बस शहनाज ना वो शहनाज दो सरकार आए नो बोलो जी शहनाज apa jawab ini बोलो जी बोलो बोलो 500 रुपये 600 700 800 900 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये खाली खाली वो कैनेडा ले रहे हैं 1100 रुपये 1100 रुपये भैया यहाँ देख लो पूरा ये क्या हिंदू को भैया 1100 रुपये वो पूरा छटनी करने लगे भैया 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये जाने भैया 1100 रुपये जाने 1100 रुपये करोगे आशिफ 1100 क्या भी कम कर लूंगा आशिफ 500 600 700 800 900 900 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये करो जी हाँ 900 रुपये करो एक दो स्पेशल आए 4 डिज़ाइन को बोलो पहले 1000 रुपये का देखो जी बोलो ये बोलो बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये जाते बा 1100 रुपये 1100 रुपये करो अराउंड साला आशिफ साला क्या ला रहे बोलो 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये कैसा है कल तो बहुत माल होगा 1400 रुपये जाने 1400 रुपये भाई 900
1000 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1600 रुपये करो 1500 करो जी कलर का 1200 रुपये करो जी 500 रुपये 500 रुपये करो 450 करो सोनू बोलो ये बोलो 1000 रुपये 1100 1200 1200 1300 1400 1400 रुपये 1400 जाने में 1500 रुपये बॉक्स ले जी 1000 छोटे छोटे 1500 रुपये 1500 रुपये करो बोलो 100 200 200 200 तेरह सौ रुपये करो जी 80 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो चंदे 100 200 300 400 500 500 500 600 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो उसे बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो बोलो 100 200 300 400 500 500 500 500 600 600 700 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये करो जी 300 400 500 800 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो सोनू 500 रुपये 600 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये करो जी 100 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो जी किसे बोलो 100 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 450 रुपये 450 रुपये 450 रुपये हो गए 450 रुपये करो जी 200 300 400 400 500 500 500 600 700 800 रुपये 800 रुपये